आप वॉशिंग मशीन लेने के लिए सोच रहे हैं तो आपके लिए हम लेके आए हैं 12,000 की वॉशिंग मशीन जो वोल्टास कंपनी की है। बात करेंगे फीचर की तो इसमें आपको मिलते हैं 40 मिनट की वॉश टाइमिंग और सोक टाइमिंग। और प्रोग्राम की बात करेंगे तो इसमें आपको मिलते हैं 4 वॉश प्रोग्राम। केजी की बात करेंगे तो ये आ जाएगा आपको 8.5 केजी में, जो 5 स्टार के साथ आएगा। प्राइस की बात करेंगे तो ये आ जाएगा 12,000 में। वारंटी की बात करेंगे तो ये आएगा 2 साल की कंप्लीट वारंटी और 5 साल की मोटर की वारंटी।